यूनिकॉर्न एक जादुई प्राणी है जिसे पौराणिक कथाओं और लोक कथाओं में बहुत प्रसिद्धि मिली है। ये घोड़े के समान दिखता है, लेकिन इसके माथे पर एक सीधा और लंबा सींग होता है। यूनिकॉर्न को पवित्रता, सौम्यता और शक्ति का प्रतीक माना जाता है। कहा जाता है कि इसका सींग चमत्कारी शक्तियों से भरा होता है, जो जहर को शुद्ध कर सकता है और बीमारियों को ठीक कर सकता है। यूनिकॉर्न को बहुत ही दुर्लभ और शुद्ध प्राणी के रूप में देखा जाता है और इसके दर्शन को सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करिए।